हाय फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैं आ गई हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ और अपने नन्हे से बच्चे के साथ में। तो ये मेरा छोटा सा बच्चा सो रहा था, अभी उठ के देखो कैसे खेल रहा है। कितने दिन का है ये? 7-8 दिन का है। 9 दिन का है 9 दिन क्योंकि का। अभी 7वां दिन है। आज जाओगी हॉस्पिटल हाँ में हाँ, सातवां चेकअप के दिन लिए। तो उस दिन था ना। वो 7 दिन बाद हाँ चेकअप के लिए जाना होता है ना, डिस्चार्ज के हाँ। 7वें दिन। तो आज हम लोगों को जो हॉस्पिटल भी जाना था, जो है जो डिस्चार्ज होता है वो करवाने के लिए पूरा। तो ये नहीं, वहाँ से वो चेकअप करने के लिए। 7वें दिन होता है ना, 7वें दिन चेकअप करने के लिए जाना है। और ये बंदा कितने बढ़िया से सो भी रहा है, जमवाई भी ले रहा है, उठ भी रहा है। अभी तो खेलने के मूड में लग रहा है, कुछ देर खेलेगा और जब चिल्लाएगा तो फिर बाप रे। अभी देखिए यहाँ पे सो भी गया, तुरंत तुरंत सोएगा भी। तो ये जो है अभी कुछ देर सोएंगे, फिर जो है देखिए इनको भगवान जी जो है रुला रहे हैं। सभी लोग कहते हैं कि भगवान जी सपने में सुलाते रुलाते भी हैं, और यहाँ पे ये उठ भी गए। उनका कपड़ा वही बदल के चेक कर रही हो हाँ। कौन सा अच्छा लगेगा हॉस्पिटल मैं जाने के लिए। मैं कपड़े चेक कर रही थी कि हॉस्पिटल जा। ये क्या होता है ना, गर्मी है तो मैंने इसीलिए कॉटन का ऐसे मैचिंग का ले लिया है अभी। तो यही पहनाती हूँ। फिर जो है ये कैसे पड़े हैं पूरी आज़ादी से। एक हाथ सर के नीचे। हाँ, जब हम लोग स्कैनिंग करवाए थे 9 मंथ में, तो ये सेम पोजीशन में हम लोगों को दिखे थे स्कैनिंग में। तो हम लोग कावेरी हॉस्पिटल आ गए हैं और इनका हियरिंग टेस्ट था, तो वही टेस्ट करवा के हम लोग यहाँ बैठे थे। तो वही देखिए कितना अच्छे से रिलैक्स होकर सो रहे हैं यहाँ पे भी। बाहर जाने के बाद तो इतना अच्छे से सोता है ये बंदा कि बाप रे। देखिए कितने मगन होके सो रहे हैं। और यहाँ पे आज इनका लास्ट है और मेरा भी एक तरह से लास्ट है। मुझे नेक्स्ट मंथ जाना है एक बार और विजिट करने, बस हो गया फिर उसके बाद। उनका हेयर का आएगा। हाँ, इनका जो है जो करेक्ट है। इनका जो कान सर्जरी। का सुनने का है वही था, तो वो एकदम अच्छे से है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये मेरा वहीं का वीडियो था और फिर हम लोग बाहर आए, गाड़ी बुक कर रहे थे, तो ये बाहर की सीन थी। मेरे चुन्नू बेबी बाहर जाके थोड़ा भी नहीं रोते हैं, यही बहुत अच्छा है इनके लिए। थैंक यू सो मच।